आदाब नाज़रीन, खैर मकदम है आपका एक बार फिर से यंग बर्ड्स में। मैं हूं आकिब डार। कोविड-19 ने पूरी दुनिया को हिला के रख दिया है। वही अगर हम जम्मू कश्मीर की बात करेंगे तो 12,500 से ज़्यादा केसेस जम्मू कश्मीर में पॉजिटिव है, जिसमें 230 से ज़्यादा मौतें भी वाक़या हो चुकी है। अभी हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर निसारुल हसन साहब, जो प्रेसिडेंट डॉक्टर्स एसोसिएशन कश्मीर और इन्फ्लुएंजा एक्सपर्ट भी हैं। इनसे हम बात करने की कोशिश करेंगे जो हाल ही में कुछ दिन पहले जो केसेस लगातार 300 से ज़्यादा आंकड़ा जो सामने आता है, और डेथ्स भी 10 से ज़्यादा रोज़ जो डेथ्स होते हैं यहाँ पे, इसके हवाले से भी हम इनसे बात करें। डॉक्टर साहब, सबसे पहले आपका खैर मकदम है यंग बर्ड्स पे। डॉक्टर साहब, आप मुझे बताएं कि जब से कोविड-19 का पहला केस मार्च में यहाँ पे पाया गया है, तब से लेकर आज तक क्या क्या मतलब आपने डे 1 से ही ये कोविड-19, और आप इन्फ्लुएंजा एक्सपर्ट भी है, तो कैसे देखा आपने ये सब कुछ? देखो, जब दुनिया में पैंडमिक का आगाज़ होता है, कोई नया वायरस आ जाता है और वो लोगों में फैलना शुरू होता है, आज की दुनिया में इट्स लाइक ए वन विलेज। सो अगर दुनिया के कहीं कोने में भी कोई भी इन्फेक्ट हो गया तो ये पूरी दुनिया में आग की तरह फैल जाता है। जिस तरह से उसी तरह से ये जो पैंडमिक है चाइना से शुरू होके पूरी दुनिया में फैल गया और यहाँ कश्मीर में भी आ गया। लेकिन जब पहले ये वायरस यहाँ पे आ गया तो इट वाज बिहेविंग वेरी माइल्डली। हमने सोचा शायद हमारी पॉपुलेशन में, कि बिकॉज दिस वायरस वाज बिहेविंग डिफरेंटली इन डिफरेंट रीजन्स, it was behaving differently in different populations. In fact, it was behaving differently in different individuals. उसकी मिसाल मैं देता हूँ। सपोज़ वेस्ट में ये बहुत एग्रेसिव था उन दिनों। सपोज़ हाल ही में आपने देखा होगा यूरोप में, इटली में, स्पेन में, ब्राज़ील में, यूनाइटेड स्टेट्स में। लेकिन अगर आप कश्मीर के हवाले से इनिशियली देखते तो बहुत माइल्ड था। लोग हंसते थे, शायद ये कुछ नहीं है, ये क्या बकवास बोलते हैं। इसीलिए ज़्यादा पर हो गया कि दे वर कॉम्प्लेसेंट, बिकॉज इनिशियली दे थॉट कि जिस तरह लॉकडाउन जब होता था लोग कहते थे यहाँ तो कोई केस नहीं है, यहाँ तो कोई मर ही नहीं जाता है, तो ये लॉकडाउन क्या है। तो दैट्स वाई दे स्टार्टेड डाउटिंग कि ये क्या है, शायद कॉन्स्पायरेसी है। बिकॉज दिस वायरस वॉज बिहेविंग वेरी माइल्डली इन आवर पॉपुलेशन। उन दिनों अगर आप देखोगे जब ये इनिशियली वायरस यहाँ पे आ गया, मोस्ट ऑफ द पीपल वर एसिम्प्टोमेटिक। मोस्ट ऑफ द केसेस जब इनिशियली ये वायरस यहाँ पे आ गया दे वर एसिम्प्टोमेटिक, कोई अलामतें भी नहीं थी। और हस्पतालों में कोई पेशेंट होता था जिसको वेंटिलेटर की ज़रूरत पड़ती थी, ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ती थी। तो इसीलिए जब हमने ये देखा, हमने कहा शायद हमारी पॉपुलेशन में ये वायरस माइल्डली बिहेव करता है एज अगेंस्ट द पॉपुलेशन इन द वेस्ट। वहाँ पे ये एग्रेसिव था, इन दिनों मौतें हो रही थी, इन्फेक्शन काफ़ी होती थी, यहाँ पे बहुत कम केसेस थे। उन दिनों सरकार ने लॉकडाउन किया, बहुत स्ट्रिक्ट लॉकडाउन किया। लेकिन हाँ, ये है कि पैंडमिक में जब नया वायरस आता है यही एक तरीका होता है। दिस इज़ द ओनली टूल। जब वैक्सीन ना होगा, कोई दवाई ना होगी, नया वायरस है कि हमें ये पता नहीं है कैसे बिहेव करेगा। लेकिन जब यहाँ की सरकार ने देखा कि ये माइल्डली बिहेव करता है, लेकिन उसके बाद इन द फैग एंड जब लॉकडाउन ईज़ होने से जस्ट पहले 2 हफ्ते पहले केसेस बढ़ने शुरू हो गए। उस दिन क्यों बढ़ गई है? क्योंकि अनटाइमली ट्रैवलर्स को लाया गया। अगर आपने देखा होगा 2-3 महीने के बाद कश्मीरी जहाँ भी थे उनको लाया गया। दैट वाज अनटाइमली इन 2 थिंग्स। एक तो उस टाइम इनको लाया गया जब यहाँ पे बिल्कुल माइल्ड था, केसेस बहुत कम थे। सेकेंड, उनको तब लाया गया जब बाकी जगहों पे इन्फेक्शंस पीक पे थी। सपोज़ वेस्ट में पीक पे थी, उनको लाया गया वहाँ से भी, बाकी हिंदुस्तान के बाकी मुल्कों में भी पीक पे था, तो उनको लाया गया और दैट बिकेम ए रीज़न कि यहाँ पे वायरस स्प्रेड हो गया। डॉक्टर साहब, अभी यहाँ कश्मीर के लोग, अभी इतनी हालात ख़राब है, कश्मीर के लोग कहते हैं कि हमारा जो इम्यून सिस्टम है वो स्ट्रांग है,
हमें ये वायरस कुछ नहीं करे, वो मतलब अवेयर नहीं है अभी लोग, पूरे अवेयर नहीं है लोग, तो उनको आप मतलब क्या एडवाइस देना चाहते हैं? देखो, पहले ये अवेयरनेस के हवाले से मैं आपको मिसाल देता हूँ। अगर लोग यहाँ पे अवेयर नहीं किए गए या अवेयर नहीं हुए या उनको एजुकेशन नहीं दी गई या वो एजुकेट नहीं हुए हैं वायरस के हवाले से या वो वायरस के हवाले से सेंसिटाइज नहीं है, तो मैं यहाँ की पब्लिक को दोष नहीं देता हूँ। मैं यहाँ की पब्लिक को इसलिए नहीं दोष देता हूँ क्योंकि मैं मिसाल देता हूँ। अगर एक उस्ताद किसी स्टूडेंट को पढ़ाता है तो वो 1 साल के बाद वो स्टूडेंट फेल होता है, मैं स्टूडेंट को ब्लेम नहीं करूँगा, मैं टीचर को ब्लेम करूँगा क्योंकि उसने शायद उसको सही तरीके से पढ़ाया नहीं है। यही हाल मैं यही एग्ज़ाम्पल मैं यहाँ पे अप्लाई करना चाहता हूँ। अगर यहाँ की आवाम सेंसिटाइज नहीं हुई है, एजुकेट नहीं हुई है कोविड के हवाले से, मैं दोष यहाँ की इंतज़ामिया को देता हूँ। They have possibly failed in sensitizing people, they have failed in making people aware, they have failed in imparting education to people vis-a-vis COVID. डॉक्टर साहब, चलो ये इनके हवाले से अब मुझे बताएं कि अभी सूरत हाल क्या है। अभी जो लगातार परसों कुछ दिन पहले से केसेस, जब से लॉकडाउन सेकंड लॉकडाउन को इम्पोज किया गया है, तब से लेकर आज तक केसेस लगातार बढ़ते जा रहे हैं। 300-400 से ज़्यादा, कल 610 केसेस आए हैं। तो कहाँ पे ये लापरवाही हो रही है? देखो, आप सही बोल रहे हैं। कुछ हफ्तों से यहाँ पे न सिर्फ केसेस बढ़ गए हैं बल्कि यहाँ पे मौतों की तादाद बढ़ गई है। फॉर द पास्ट 2 weeks only the deaths have doubled and if you see the hospital and many deaths are unreported, क्योंकि बहुत सारे लोग अस्पताल नहीं आते हैं डर की वजह से, शायद उनको टेस्ट किया जाएगा, फिर स्टिग्मा है, फिर डेड बॉडी को डिसेंट बरियल नहीं मिलेगा, लोग नहीं आएंगे उनके घरों में, उसकी वजह से बहुत सारे लोग घरों में ही मरते हैं। बहुत सारे लोग यहाँ पे भी आके टेस्ट करना नहीं मानते हैं, तो बहुत सारे जो डेथ्स हैं दे आर अनरिपोर्टेड। और जो भी टेस्ट हम करते हैं, अगर फॉल्स नेगेटिव भी निकलेगा, नेगेटिव भी टेस्ट, तब भी उसको कोविड हो सकता है, क्योंकि टेस्ट भी 30% ऑफ द टेस्ट कैन स्टिल बी नेगेटिव एंड पेशेंट कैन स्टिल हार्बर द इन्फेक्शन। लेकिन आप जो बोलते हो कि क्या है, आजकल बहुत बुरा हाल है कश्मीर के अस्पतालों में। अगर आप देखोगे यहाँ पे कोविड वार्ड्स फुल है, SMHS की बात मैं करूँगा, बाकी अस्पतालों में भी अगर देखोगे आप, वी आर फॉलिंग शॉर्ट ऑफ बेड्स नाउ। ऑक्सीजन पॉइंट्स आर फुल, beds are full, there is no space of ICU beds, even there are no ventilators for some patients and people are dying like anything। तो इसीलिए मैंने एक अलार्म किया 1 हफ्ता पहले कि शायद इस वायरस में चेंज आ गई है, जो बाकी दुनिया में भी ये साइंटिस्ट हैव प्रूव्ड कि दैट दिस वायरस हैज़ चेंज्ड, म्यूटेशन हो गई है इस वायरस की। दैट इज़ वाई ये वायरस एग्रेसिव हो गया है, ज़्यादा मौतें हो रही हैं। अब अगर आप पहले देखोगे बड़ा माइल्ड था, लेकिन अचानक कैसे एग्रेसिव हो जाएगा, इसी पॉपुलेशन में कैसे हो जाएगा। और यही वजह है कि दैट इज़ वाई एज एन एक्सपर्ट आई वाउच पॉसिबली दिस वायरस हैज़ चेंज। इट्स अ मैटर of just to do a genetic test on the virus in Kashmir so that हमें पता चलेगा कि म्यूटेशन हो गई है कि नहीं। और मुझे लगता है ये म्यूटेशन की ही वजह से यहाँ पे ये वायरस जो है एग्रेसिव हो गया है, ज़्यादा डेथ्स हो गए हैं। और म्यूटेशन क्यों ज़रूरी है? क्योंकि म्यूटेशन में क्या होता है, आप का जो इन्फेक्टेड लॉट है वो फिर से इन्फेक्ट हो जाएगा, क्योंकि ये नया वायरस है, आप म्यूटेटेड वायरस, चेंज्ड वायरस है। दूसरा, आपका जो टेस्ट जो करते थे आप पिछले स्ट्रेन पे, वो अब नेगेटिव होगा। दैट मीन्स यू कैन हैव लॉट ऑफ पीपल हु विल बी हैविंग दिस वायरस, द टेस्ट जो करते हैं वो नेगेटिव होगा। और जो ड्रग्स हम देते हैं सीरियस पेशेंट्स को, फॉर एग्जांपल जो रेमडेसिविर है, वो उस स्ट्रेन के लिए था जो पहले आया था, लेकिन अब अगर चेंज हो गया है वायरस, वो असर नहीं करेगा। 3, और जो वैक्सीन के हवाले से जो सब वेट करते हैं वैक्सीन के, अगर खुदा न करे ये ऐसे म्यूटेशंस होती हैं तो वैक्सीन भी इफ़ेक्टिव नहीं होगा इस स्ट्रेन के खिलाफ। इसीलिए मैंने एक अलार्म किया बिकॉज ऑफ दिस थिंग। डॉक्टर साहब, आपने कहा है कि लोग मानते नहीं है टेस्ट करना, कुछ लोग मानते नहीं है, डरते हैं वो।
तो लगातार शिकायतें आ रही, मेरे पास भी बहुत सारे ऐसे फ़ोन कॉल्स आए कि SMHS के हवाले से उनने कहा कि उनकी नेचुरल डेथ हो चुकी है, लेकिन बाद में उनको पता चला है 10 घंटे 5 घंटे के बाद कि वो कोविड पॉजिटिव थे। उन्होंने उनको टच भी किया। तो लोग अब ये कहते हैं कि मतलब डॉक्टर्स पे ब्लेम लगाते हैं कि डॉक्टर्स ये अब पॉजिटिव दिखाते हैं, वट जो भी आपने भी सुना होगा वो अफवाहें जो चल रही है अभी, तो उसके हवाले से आपका क्या कहना है? देखो ऐसा तो नहीं है कि हम किसी को पॉजिटिव करेंगे। हाँ, फॉल्स पॉजिटिव हो सकता है, क्योंकि जिस लेबॉरेटरी में ये टेस्ट होते हैं, अगर कोई किसी को वायरस ना भी होगा, क्रॉस इन्फेक्शन हो सकती है, क्योंकि ये टेस्ट एक ही लेबॉरेटरी में करते हैं और जो प्राइमर्स होते हैं एक ही होते हैं। सो किसी टेस्ट जो इन्फेक्टेड पेशेंट्स का सैंपल है वो दूसरे सैंपल को इन्फेक्ट कर सकता है, उसकी वजह से फॉल्स पॉजिटिव हो सकता है, जिस तरह हुआ भी यहाँ पे कई बार। तभी जब उनको शक था, डाउट था, हमने फिर टेस्ट करवाए। लेकिन ये जो शक शुबा, ये कॉन्स्पायरेसी थेरीज, ये कि डेथ हो गई कि इन्होंने टेस्ट किया फिर वो पॉजिटिव आ गया, ये तभी होता है जब लोगों में एक मिसट्रस्ट क्रिएट हो जाए। मिसट्रस्ट जब क्रिएट हो जाता है, लोग कॉन्स्पायरेसी थेरीज़ को बिलीव करते हैं, आप लोगों को नहीं बिलीव करते हैं, मींस हेल्थ अथॉरिटीज़ को, गवर्नमेंट को, क्योंकि एक मिसट्रस्ट हो गया है बिकॉज ऑफ दैट कि लोग यहाँ की सरकार को या हेल्थ इंतज़ामिया को अब ट्रस्ट नहीं करते हैं। जो भी वो आप कहेंगे उनको फॉलो ही नहीं करता है। इसीलिए मैंने बार बार कहा कि इस हवाले से आप उन लोगों को आप आगे ले आओ जिन पे लोगों को एतमाद है, ट्रस्ट करते हैं, और जो वायरस के हवाले से जिनको बेसिकली नॉलेज है, और उन्हीं को ले आओ जिनको यहाँ की आवाम को कम्युनिकेट करना आएगा। यू हैव टू फाइंड वेज एंड मीन्स टू मेक देम अवेयर, टू कम्युनिकेट देम। आपको अलग अलग जगह अलग अलग तरीके से कम्युनिकेट करना है। अगर यहाँ पे आप अमेरिका की तरह कम्युनिकेट करोगे, यहाँ पे अवेयर नहीं लोग हो जाएंगे, जिस तरह लोग करते हैं, ट्विटर पे कहते हैं वी हैव डन आवर जॉब। नो, यू हैव नॉट डन आवर, दिस इज़ अ डिफरेंट नेशन। हमारे गांव में मुझे लगता है 10 या 20% के पास स्मार्टफोन्स हैं, बाकी लोगों के पास ट्विटर एक्सेस नहीं है। तो इसीलिए मैं कहता हूँ शायद कोताही कि हमने अच्छे से यहाँ पे सेंसिटाइज लोगों को नहीं किया, अवेयर नहीं किया, इसीलिए ये कॉन्स्पायरेसी थ्योरीज आ रही हैं। सर, मैं लगातार आपको यही क्वेश्चंस पूछ रहा हूँ क्योंकि मेरे पास भी बहुत सारे कॉल्स है, इसीलिए मैं और एक क्वेश्चन है मेरा सर। एक गांव में एक बच्चा पेड़ से गिर गया था सर, उनको शायद फ्रैक्चर कुछ हुआ, तो जब उनको हॉस्पिटल की तरफ रुख करना पड़ा तो उनको भी पॉजिटिव दिखाया गया। तो ये कहाँ पे, मतलब ये उनको वो कहाँ पे इन्फेक्ट हुए थे? देखो ये जो है कि नहीं जी, फिर ये लोग यहाँ पे इनको पॉजिटिव करवाते हैं, डॉक्टर्स करवाते हैं, इंतज़ामिया करवाता है, इसमें दिस इज़ नॉट ट्रू, दिस इज़ रॉन्ग। यस, अगर कोई यहाँ पे अस्पताल आता है, पेशेंट किसी नॉन कोविड बीमारी में मुब्तला है, तो अस्पताल में इट इज़ इन द एनवायरनमेंट। ये यहाँ पे एक वाहिद जगह है जहाँ पे एयरबॉर्न है, क्योंकि यहाँ नेबुलाइज़र चल रहा होता है, यहाँ इंट्यूबेशन लोगों को होती है। अगर मुझे लगता है जो WHO ने कहा कि शायद एयरबॉर्न है या ना है, लेकिन कई सेटिंग्स में ये वायरस एयरबॉर्न है और वो हॉस्पिटल सेटिंग में है, क्योंकि यहाँ वायरस बहुत दूर तक जा सकता है बिकॉज ऑफ दीज प्रोसीजर्स। इसीलिए ये लोग जो नॉन कोविड लेके अस्पताल में आते हैं, यस, इनको इन्फेक्शन वहाँ से ना भी होगी तो यहाँ इन्फेक्ट हो सकते हैं, ये पॉसिबल है। लेकिन ये कहना कि नहीं जी डॉक्टर्स नकली फर्जी टेस्ट देते हैं कि ये पॉजिटिव है, इसमें कोई सच्चाई नहीं। चलो सर, ये थे वो लोग जो इस पे भरोसा नहीं करते, कहते ये जो जिन लोगों ने इस पे आप मतलब हमारे हेल्थ केयर पे, हमारे एडमिनिस्ट्रेशन पे भरोसा किया है, और उनके टेस्ट 10 दिन पहले उन्होंने सैंपल डाला था, 10-15 दिन हो गए, अभी तक उनका जो रिज़ल्ट है वो नहीं आया। लेकिन उसके बरक्स हम देखते हैं कुछ दिन पहले ही कुछ लोगों ने टेस्ट करवाए सर, एक दिन में उनको टॉप प्रायोरिटी पे रखा गया, तो एक दिन के बाद उनका टेस्ट मतलब आया, रिपोर्ट आया। तो उसके ये डिस्क्रिमिनेशन क्यों है? इस वबाई बीमारी में भी डिस्क्रिमिनेशन क्यों है? मैं पहले भी जब किसी और पोर्टल पे इंटरव्यू दे रहा था तब भी मैंने यही कहा, ये वाहिद वो प्रोफेशन है, ये पाक प्रोफेशन है। मैं दोहराऊँगा वो चीज़, ये शहादत गाहे उल्फत में कदम रखना है। लोग समझते हैं आसान है डॉक्टर बनना,
वही दूसरा किसी ने बोला है दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान, प्रॉब्ली द पर्सन हु हैज सेड इट मस्ट हैव सीन अ पर्सन ट्रीटिंग एन एलिंग वन। तो ये पाक प्रोफेशन है, इसमें डिस्क्रिमिनेशन की बात ही नहीं है। हर एक इंसान एक डॉक्टर के लिए इक्वल होना चाहिए, हर एक इंसान एक डॉक्टर के लिए बराबर होना चाहिए। और ये वीआईपी वगैरह कल्चर अगर इस प्रोफेशन में, तो इसकी जो पाकीज़गी है वो तो ख़त्म हो जाएगा, फिर उसी दिन ये प्रोफेशन ख़त्म हो जाएगा। इसीलिए अगर ये चीज़ें हो रही हैं, हाँ कैंडिडली मैं कहूँगा होता है कि वीआईपी कल्चर इस प्रोफेशन में भी है। कईयों के टेस्ट जल्दी करवाए जाते हैं, कई बेचारे जो गरीब वगैरह होते हैं जिनको कोई अप्रोच नहीं है, उनके टेस्ट काफ़ी देर के बाद आते हैं। ये हकीकत है, मगर होना नहीं चाहिए। इसीलिए मैं बार बार कहता हूँ ये प्रोफेशन हर एक के लिए नहीं है। इसमें एतमाद इसलिए भी ख़त्म हो गया है क्योंकि लोग यही चीज़ देखते हैं। इस डॉक्टर को लोग बड़े पाकीज़गी से देखते हैं। इन अस्पतालों के इनको बड़े पाकीज़गी से देखते थे पहले, लेकिन बदकिस्मती से लोगों ने अपना एतमाद खोया है। डॉक्टरों में भी, इन अस्पतालों में भी यही चीज़ देख के अगर कोई कुपवारा से आता है, कोई इस्लामाबाद से आता है, ये उम्मीद लेके आता है हेड वन में शायद मुझे अच्छे से देखेंगे, मुझे अच्छे से बात करेंगे। ये प्रोफेशन सिर्फ कॉम्पिटेंस नहीं है, ये प्रोफेशन बेसिकली रूहानियत है, स्पिरिचुअलिटी है। अगर आप अच्छे से बात करोगे, अगर डॉक्टर को ये पता चलेगा कि ये प्रोफेशन क्या है, फिर तो वो यहीं रहेगा। वो प्रोफेशन है कि जिसमें जो एक इबादत है, और मुझे लगता है इसकी कमी है हमारे में। कॉम्पिटेंस की कमी नहीं है, मगर इन चीज़ों की कमी है कि एक डॉक्टर को क्या होना चाहिए, उस चीज़ की कमी है यहाँ पे। उसी वजह से ये चीज़ें यहाँ पे जो आप डिस्क्रिमिनेशन वगैरह नहीं तो नहीं होती कि हर एक इंसान एक डॉक्टर के सामने बराबर होना चाहिए, मगर ये चीज़ें बहुत गलत है, इस प्रोफेशन में आ गई हैं। उसी से शायद गरीब आवाम ने एतमाद खोया। सर आप मुझे बताएं, एडमिनिस्ट्रेशन लगातार कोशिश कर रही है लोगों को घरों में बैठने के लिए, अपील करते हैं लोगों को। लॉकडाउन लगाया है, या इससे पहले स्ट्रिक्ट लॉकडाउन था, अब दूसरा लॉकडाउन शुरू हुआ, लेकिन लोग नहीं मान रहे। लोग घर से बाहर निकलते हैं, मास्क नहीं लगाते हैं, प्रॉपरली जो भी SOPs आए उनको फॉलो नहीं करते। तो लोग कहीं ना कहीं मतलब उनका जो डर होता है, वो डर उनके दिमाग और दिल से निकल गया। तो आपका क्या कहना है इसमें? देखो, मैंने पहले भी बोला कि जब एक मिसट्रस्ट क्रिएट होता है, दे टेंड नॉट टू फॉलो दैट people whom they do not trust। इसीलिए एक ज़रूरत है कि we have to find ways and means, उन लोगों को सामने ले आओ, हेल्थ एक्सपर्ट्स को, जिन पे लोगों को एतमाद है, जिनको लोग ट्रस्ट करेंगे। ट्राई टू रोप इन द मोहल्ला कमिटीज़, बाकी जो हैं, मतलब ऐसे फाइंड वेज एंड मीन्स कि कैसे आप लोगों का एतमाद वापस ले आओगे। और जब उसी से ये लोग फिर से आपकी जो हेल्थ गाइडलाइंस है अबाइड करेंगे। And government is supposed to do this. Authorities are supposed to do this. There is no other way. क्योंकि एक चीज़ है, लॉकडाउन आप हमेशा नहीं रख सकते हो। आप लोगों को सिर्फ उम्र भर बंद नहीं कर सकते हो, आपको खोलना है। और ये वायरस ऐसा है, इट इज़ गोइंग टू स्टे फॉर सम टाइम। एंड इफ़ यू आर देखो, आपने ऐसे मकाम पे हम फिर आ गए, हम फिर से we were forced to go back again to the lockdown scenario. That means it's very bad. और अभी हमको काफ़ी महीने इसके साथ फाइट करने हैं। The only way to fight is if we want to resume the activities also, then we have to be disciplined. And discipline means that we have to follow the health guidelines. मुझे नहीं लगता है कि कोई और चारा है कि यहाँ पे लोगों के पास जाओ, reach out to people and tell them, even if it means that you have to go to their places and tell them by hook or crook, they have to follow the guidelines. That is the only tool with us at this point of time to keep this virus away. सर और एक शिकायत है लोगों की, क्योंकि लगातार मैसेजेस आ रहे हैं हमारे पास भी कि यहाँ जो बाहर के जो लेबर्स आते हैं यहाँ पे कश्मीर में काम करने के लिए, स्पेशली बिहार के लोग आते हैं यहाँ पे काम करने के लिए,
तो कल परसों की बात हम करते हैं, कल 2100 जो लेबर्स है उन्होंने कश्मीर में एंटर किया है। लोगों का कहना है कि कहीं पे टेस्ट्स नहीं होते हैं, कहीं पे स्कैनिंग नहीं होती है। ये कितना मतलब यहाँ पे कितना हार्मफुल है ये कश्मीरियों के लिए, कितनी बड़ी प्रॉब्लम है? अगर इस वक्त जो है, अगर आपके यहाँ पे सिचुएशन ग्रम है, मुझे लगता है कुछ हफ्ते देयर शुड बी रेस्ट्रिक्शन ऑफ द ट्रैवलर्स। कुछ हफ्ते पीपल शुड नॉट बी अलाउड टू कम इन, पीपल शुड नॉट बी अलाउड टू गो आउट। तो दैट विल गिव अस टाइम एट लीस्ट हाउ टू कम्बैट दिस वायरस। अगर कोई आता है आप किसी वजह से, ही शुड नॉट बी लेफ्ट विदाउट टेस्टिंग। अगर उसका पॉजिटिव आ गया, ही शुड बी क्वारंटाइंड। लेकिन ये आपके जो है कि पीपल स्नीक इन, ये होता है। ये पहले भी हुआ जब वायरस का आगाज़ हो गया, कैसे यहाँ पे आ गया। अगर हमने एंट्री यहाँ पे स्ट्रिक्टली रिस्ट्रिक्ट की होती वायरस के हवाले से, मुझे नहीं लगता आया होता। उस वहाँ भी सिफारिशें होंगी, किसी पुलिस अफसर ने अपनी माँ को लिया, किसी बड़े साहब ने अपने बेटे को चोरी लिया क्वारंटाइन के डर से। उन्हीं एक आदमी पूरी कौम को ये फैला सकता है, वही हुआ। चोरी लोगों ने एयरपोर्ट से अपने बच्चों को लिया और आप खमियाजा भुगत रहे हैं आप। और अब भी अगर यही करोगे आप, देन वी विल हैव नो टाइम टू रिपेंट। फिर तो सर, एज ए इन्फ्लुएंसर एक्सपर्ट आप हैं सर, हम आपसे राय जानते हैं जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए आपकी क्या मैसेज, क्योंकि अभी हालात बद से बदतर है। आपका ही कहना है कि यहाँ पे इतने भी पेशेंट्स आते हैं, आज उनको वेंटिलेटर्स की ज़रूरत है, ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ के जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए क्या, खासकर उन लोगों के लिए जो कहते हैं ये झूठ है, उनके लिए आपकी क्या मैसेज है? देखो, उनके लिए मेरी तरफ से आपकी वसादत से ये मैसेज है कि वायरस एक हकीकत है। वायरस से लोग मर रहे हैं, लोग अस्पतालों में भरे पड़े हैं कोविड की वजह से। जो लोग आपको ये कहते हैं, उनको सीन्स दिखाओ। उनको मीडिया की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि कैसे आप उनको अच्छे से अवेयर करोगे। ठीक है, आप पैनिक मत करो उनको, लेकिन बता तो दो सिचुएशन क्या है। उसी सिचुएशन को आप एक्सपोज करो ताकि लोगों को एटलीस्ट थोड़ा सा फेयर भी रहना चाहिए। अगर आप बोलोगे नहीं, डोंट क्रिएट फेयर अमंग पीपल, तो यही हाल होगा। वो अबाइड नहीं, आपको थोड़ा सा सम अमाउंट ऑफ fear has to be created among the people. Tell them what is happening, how people are dying, and once they have some amount of fear, they will definitely abide by the guidelines. मुझे लोगों की, आपकी वसादत से लोगों को ये कहना चाहता हूँ कि वायरस एक हकीकत है, people are dying like anything, and many deaths are not being reported. इसलिए unless and until they realize this, they follow the guidelines, we'll be in a situation where from it is difficult to come out. कब तक सर हम इस वबाई 1 or 2 months is very crucial. We'll have a hope that in these 2 months we'll have a vaccine or the virus potency will go. So as far as we can, in these 2 months we should avoid getting infected. That is only by way of following the guidelines strictly. शुक्रिया हमारे साथ बात करने के लिए डॉक्टर साहब। ये थे हमारे साथ डॉक्टर निसारुल हसन साहब, जो इन्फ्लुएंजा एक्सपर्ट भी और डॉक्टर्स प्रेसिडेंट्स एसोसिएशन के प्रेसिडेंट भी। इनसे भी हमने बात की और उनका यही कहना है कि यहाँ पे आज के दौर में जितने भी पेशेंट्स आते हैं उनको ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ती है। और जो खासकर हम SMHS की बात करते हैं, तो SMHS में अब जो पेशेंट्स की जगह ही नहीं है और बेड्स पूरे भर चुके हैं। और लोगों से यही अपील करते हैं कि आप SOPs का फॉलो कीजिए और गवर्नमेंट की जो गाइडलाइंस है उनका भी फॉलो कीजिए। और डॉक्टर साहब का ये भी कहना है कि जो लोग ये कहते हैं कि ये हकीकत नहीं है, और आपने भी सुना होगा कि डॉक्टर साहब ने इस पे पूरी वजाहत की है और कैसे इन्फेक्शन होता है। और लोग जो ये फैलाते हैं कि ये झूठ है, उनको चाहिए कि वो इस बात की तस्दीक करें कि ये जो वायरस है वो सच है। और ये कुछ महीने के लिए डॉक्टर साहब ने कहा कि 2 महीने काफ़ी क्रूशल है इस वायरस से निजात पाने के लिए। हमें मास्क का प्रयोग करना चाहिए, सैनिटाइज़र यूज़ करना चाहिए, और ज़्यादा से ज़्यादा घर से बाहर ना निकले। और अगर निकल भी जाते तो पूरे जो SOPs है उनको फॉलो करते हुए और हम इस वबाई बीमारी से निजात पाएंगे। कैमरामैन साहिल मीर के साथ मैं आकिब डार, यंग बाइट।